हाँ रेड जूम कर देना यार। किधर है? ओके सो वी वर टॉकिंग अबाउट इंटरप्ट टाइप्स सर ओनली इन एक द चीज बता लास्ट दो लेक्चर। कि हमारा माइक्रो कंट्रोलर का मिड टर्म होना, मिड एग्जाम होना है हमारा। माइक्रोकंट्रोलर का मिड टर्म तो हमने उसमें नहीं डाला हुआ, जो हमारी कोर्स आउटलाइन है उसमें कोई मिड टर्म नहीं है। सर हमारे ना लैब का और ना ही कोर्स का मिड टर्म नहीं होगा दोनों का। लैब का तो वैसे ही नहीं होता वो कोई मिड टर्म, लैब के क्विजेज ही होंगे और कोर्स के क्विजेज और वाइवे होंगे। सीईपी का वाइवा है और दूसरे वाइवे फाइनल और कोर्स का फाइनल भी नहीं होगा। फाइनल होगा, ठीक है सर, थैंक यू। फाइनल एग्जाम होगा कोर्स का। होपफुली उम्मीद तो यही थी कि फाइनल एग्जाम तक विल हैव लम्स ओपन एंड स्टूडेंट विल बी एबल टू कम हियर एंड गिव एग्जाम, बट दैट होप इज आल्सो फेडिंग एज द नंबर ऑफ केसेस आर इंक्रीजिंग अगेन। सो लेट्स सी, लेट्स प्रे एंड होप एंड प्रे दैट विल have some respite from this coronavirus. It's getting too much. It's getting up to here now. So external interrupts, we talked about interrupt types. So there are some interrupts that happen within the microcontroller. They are called internal interrupts. Their example is timer. There is an example that we study is a serial port, communication port. These are internal interrupts and many more. Brownout interrupt can occur. You can also make your watchdog timer to cause an interrupt also, but it usually does is it resets the processor. और हाँ, वो वॉचडॉग टाइमर का मैं लास्ट इंटरव्यू में भी वाइबो में पूछ रहा था कि एक चीज की आई डोंट अंडरस्टैंड, एक चीज की अगर कोई टेक्निक, बेसिक टेक्निक बता दी जाए तो आप लोगों को वो भूलनी नहीं चाहिए। दैट शुड ऑलवेज स्टिक इन माइंड। वैसा हो आपकी तो एज भी ऐसी है कि आपको चीजें समझ आ जानी चाहिए और दे शुड स्टिक इन माइंड। वॉचडॉग टाइमर का मैंने ये बताया था कि इट्स अ टाइमर दैट रन इन द बैकग्राउंड एंड व्हेन इट ओवरफ्लोज इट रीसेट्स द प्रोसेसर नो मैटर व्हाट इज योर मेन प्रोग्राम डूइंग। सो द ओनली वे टू प्रिवेंट दैट इज टू हैव सम रीसेटिंग मैकेनिज्म विद इन योर व्हाइल वन लूप। सो इन योर सुपर लूप you must have some resetting mechanism so that processor does not reset itself. So reset the watchdog timer. However, when you are processor is running some kind of it fetches some pointer in the software that is a wrong pointer, and then it jumps to some strange kind of function which is not user written function and gets stuck there. We say that the processor is hanged. Process does not stop. Processor never stops. Processor only can get hanged. That really mean is that it is in some loop where it is not doing anything. And it is not user written loop. Or it is at the user written loop, but it cannot come out of it because he has accidentally disabled all the interrupts. Like in an interrupt service routine, you disable all the interrupts and you get stuck in the interrupt service routine, you cannot go back to the main. So in your interrupt service routine, also if you have some kind of loop, you must reset the watchdog timer so that it doesn't
ओवरफ्लो एंड डजंट शट द शॉप, पूरी शॉप बंद कर देगा, सारे लोगों को बाहर निकाल देगा, जितने भी शॉपिंग के लिए उन सबको बाहर निकाल के बाहर टाइमर ने दुकान बंद कर दी, और फिर दोबारा दुकान खुलेगी और दोबारा से ही वो सारा काम शुरू होगा। ये वहां से शुरू नहीं होगा जहां से स्टार्ट हुआ था। इट विल गो राइट बैक एज इफ समवन हैज स्विच्ड ऑफ द कंप्यूटर एंड स्विच्ड इट ऑन। सो दैट इज आल्सो व्हाई डग टाइमर इंटरप्ट इज आल्सो इंटरनल इंटरप्ट, WDT। External interrupts are that can occur onto a processor, microprocessor pin. So there are three for in 0, 1, 2, 3 interrupts int 0, int 1, int 2. These are external interrupts. Although int does not mean internal, int means interrupt. Some others in integrated development environments like CCS is another environment that we'll be using later, and are like MPLAB in C, they may be called external 0, 1, 2, 3. So here in my In this micro C, they are called int 0, 1, 2, 3. Question? कोई पूछना चाह रहा था कुछ? All right. So these are int 0, 1, 2, 3. And they are on pin number B0, port B की bit 0, PB0, port B0, port B1, port B2. So if you enable your interrupts, so in the in a higher level language you can enable this interrupt. So there is an AND gate over here also. As I said in that lecture, there is an AND gate here. PB0 is not here. PB0 is here, and there is an AND gate here. The job of this AND gate, there is an इसको क्या क्या है भाई? Enable का int 0 IE। अगर इसको one करेंगे सॉफ्टवेयर में तो तब ये इंटरप्ट इनेबल हो जाएगी। सेम विद ऑल ऑफ दीज थ्री। So what happens when it interrupts comes, it sets the interrupt flag. It sends an interrupt signal. So no matter in your main, whatever you are doing, in your main, you are doing add A is equal to B plus C, B is equal to E plus F, some instruction, K is equal to K plus AI, कुछ इंस्ट्रक्शन आप कर रहे हैं, देन यू हैव सम लूप हेयर फॉर लूप। सो नो मैटर व्हाट यू आर डूइंग इन द मेन, व्हेन इट इज एग्जीक्यूटिंग एनी इंस्ट्रक्शन, बिफोर एग्जीक्यूटिंग दैट इंस्ट्रक्शन इट विल चेक इफ द इंटरप्ट फ्लैग इज वन। इन इंटरप्ट फ्लैग इज वन, इट स्टॉप्स एग्जीक्यूटिंग दिस एंड इट गोज इन टू द इंटरप्ट सर्विस रूटीन वाइड इंटरप्ट। So here you can change some global variables that main can use later. So like you want to see के कोई कौन सा बंदा कितनी दो इस पे दो बटन दबाने हैं, आपने चेक करना कि वो कितने कितनी स्पीड से ये बटन दबा सकता है। ये है टास्क, डाल दो यार। एक मिली सेकेंड का टाइमर रखें और आप चार बटन में से ये कर सकते हैं कि ये बटन दबाएं और ये बटन दबाएं। इन दोनों बटन की आउटपुट आपको एक को इससे लगाना पड़ेगा, एक को इससे लगाना पड़ेगा। तो ये बटन दबाएं, उसके बाद ये बटन दबाएं और टाइम देखें कितने मिली सेकंड का टाइम आप लेते हैं। तो दैट कुड बी अ गुड काइंड ऑफ गेम।
तो मैं ये कि आपके रिफ्लेक्सेस कैसे हैं, ये बटन दबाएं, ये बटन दबाएं, ये वाला इंटरप्ट यहाँ पे आ जाएगी बटन, इस ये बटन यहाँ पे आ जाएगा, ये वाला बटन इसके साथ लग जाएगा इंट वन के साथ. तो इन योर सॉफ्टवेयर इंटरप्ट एंड यू हैव टू इनेबल बोथ इंटरप्ट्स इन योर इंटरप्ट सर्विस रूटीन. यू गो इन टू इफ यू कैन से टाइमर 0, इंटरप्ट फ्लैग इक्वल इक्वल 1, या खाली यही ठीक है इफ इट इज टू डू दिस. अगर टाइमर नहीं है तो फिर ये निकाल दें आप. अगर टाइमर इंटरप्ट नहीं यूज कर रहे तो ये ना चेक करें आप. इफ इंट 0 इंटरप्ट फ्लैग डू दिस. अगर आपका इंट 0 में कोई इंटरप्ट काजिंग हार्डवेयर लगी हुई है तो फिर ये सर्वर, और उस पर जब भी कोई हाई राइजिंग आ जाएगा तो प्रोग्राम जो है यहाँ से निकल आएगा, यहाँ से वो भागा भागा यहाँ से निकलेगा और ये वाला कोड चलाएगा. कहाँ से निकलेगा कोई पता नहीं है, क्योंकि यू कैन टेल कि यही इंटरप्ट की खास बात है. इट कैन बी एनी वेयर इन दिस प्रोग्राम, इट विल स्टार्ट दैट प्रोग्राम. जो ही आपने बटन दबाया ये वाला प्रोग्राम छोड़ के ये वाला कोड बना. इसको कंट्रैक्ट में आपने फिर इंट 0 फ्लैग को 0 कर देना है एट द एंड ऑफ योर कोड. इसको फिर 0 करना पड़ेगा ताकि इंटरप्ट दोबारा ऑपरेट हो सके. इसी तरह बाकियों का भी आप कर सकते हैं. इफ इंट 1 इंटरप्ट फ्लैग डू दिस, इसका प्रायोरिटी भी एक तरह से बन गई है. इसको पोलिंग है, ये पोलिंग इसलिए कि जो जो इंटरप्ट आपने लगी हुई है वो सारी इंटरप्ट फ्लैग को सेट करती हैं. एक ही मेन इंटरप्ट फ्लैग एक ही है, फिर वो यहाँ पे आता है, यहाँ पे चेक करता है कि आगे से देखता है कि किसने मुझे इंटरप्ट किया. तो ये यहाँ पे आके पोलिंग हो रही है, इफ दिस डू दिस, नहीं दिस डू दिस, नहीं दिस डू दिस. तो सबको पूछ रहा है, टाइमर को पूछता है तुमने तो नहीं इंटरप्ट दी, जीरो को पूछता है कि इंटरप्ट तुमने इस तरह से सारों के लाया हो रिकॉर्डिंग. ठीक है, सो दिस वे यू नो यू कैन, दिस इज द काइंड ऑफ अ पोलिंग मैकेनिज्म. सो दीज आर पोल्ड इंटरप्ट्स. सो दैट वी आल्सो टॉक्ड अबाउट व्हाट आर पोल्ड इंटरप्ट्स, वेयर द इंटरप्ट सर्विस रूटीन में आप जाके यू फाइंड आउट. सो दीज आर एक्सटर्नल इंटरप्ट्स, दीज आर इंटरनल इंटरप्ट्स. एक और क्लासिफिकेशन भी होती है, वो है एक्सेप्शंस एंड इंटरप्ट. एक्सेप्शन क्या होती है, वेन दिस इज इन द कोर ऑफ द प्रोसेसर, डीप इन साइड द प्रोसेसर, इफ सम एरर अकर्स लाइक डिवाइड बाई 0 एक्सेप्शन, सो इन मैनी कॉल देम एक्सेप्शन. सम प्रोसेसर कॉल ऑल ऑफ दीज एक्सेप्शन. सम प्रोसेसर टेक्नोलॉजी like MIPS processor, it calls every, there is no concept of interrupt, everything is called exception. But in some other processors like Intel, there is some classification, exceptions are deep inside the processor. So when divided by 0 interrupt exception occurs, then the program application is closed. It can be memory protection fault, it can be page fault, and so on. So these are different ways of interacting with the processor and getting the attention of the processor. So these are basically the how the interrupts occur. And please try to see how you can try to learn in today's lecture how these interrupts actually behave. There are two types of interrupts, high priority interrupts in the processor, in micro is this, and there is a low priority interrupt. Idhar kar dena yaar,
if you remember, when you start the processor, you start from the reset, which is a program counter gets the value of 0000, like that. And in this reset routine, you have some, you directly jump to main. In here, you have some jump to main, or you have some jump to start. Start is required if you have some variables to be initialized before the main. So processor will jump at the start and then it will run some code to initialize. आपने कोई array सारी zero की हुई है या आपने कोई variables को value initialize की हुई है, तो they require some code to run. वो magic से नहीं हो जाएंगे क्योंकि variables are assumes undefined values. So when you say in the start a is equal to 6, this 6 is going to this will need some code to run. So this code will run, that will initialize all the variables, then it will go to main. If there are nothing like that, then it will jump directly to main. So in reset, here you have a code called go to main. You can do a couple of things because, but not a lot. You have to go to main or start, whatever you want to go. But you must be going to get out of this place to somewhere over here before you reach 0008. Why? Because 008 is where the PC gets the value. When high priority interrupt occurs, processor automatically loads PC program counter with 0008. So here you must have an instruction called go to interrupt service routine. So interrupt service routine could be somewhere over here. This is your main area. This is your start point if you want to run some starting code. And this is your ISR area. So when the interrupt occurs, any interrupt occurs, high priority interrupt, this is loaded into the, and the processor will jump to this, whatever is the address. This is at the compile time, this address is known to the compiler. कि कहाँ पे मैंने interrupt service routine का ये वाला जो है void interrupt void ये मैंने कहाँ पे memory में रखा हुआ है, वो main से बाद ही अक्सर होता है. तो it go to ISR. So go to means के जो भी current value है program counter की उसको इस एड्रेस से रिप्लेस करो. तो ISR इज जस्ट एड्रेस इन द प्रोग्राम मेमोरी. गो टू का मतलब ये होता है कि जो भी करंट प्रोग्राम मेमोरी एड्रेस है उसके बाद की इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट नहीं करनी, बल्कि इसके बाद प्रोग्राम काउंटर को किस वैल्यू से लोड करना है अगली इंस्ट्रक्शन के लिए, वो ये वाला एड्रेस. सो दैट्स हाउ ISR विल वर्क. And then you have a little bit of code space here. If you have very small, like counter increment karna hai, to yahi pe aap return kar dete. You don't have to call the ISR. Sir? Lekin, yes? Sir, 0008 kya hai? 008 is interrupt, high priority interrupt vector. Priority interrupt vector. It is defined in the PIC hardware.
एक हार्डवेयर में डिफाइंड है कि जब भी इंटरप्ट आएगी, हाई प्रायोरिटी इंटरप्ट आएगी, तो वो प्रोग्राम काउंटर में कौन सी वैल्यू लोड होगी, कहां से वो कोड चलेगा. तो दिस इज हाई प्रायोरिटी इंटरप्ट, हाई प्रायोरिटी इंटरप्ट वेक्टर 008. यहां से ये वाली वैल्यू, यहां पे मेन में आप कुछ कर रहे हैं, अचानक अगर इंटरप्ट आई है तो वो यहां पे आ जाएगा. तो यहां पे कैसे आएगा, ये वाला कोड कैसे रन करता है, प्रोसेसर को कैसे पता लगता है मैंने ये वाला कोड कैसे रन करना है. वो सिर्फ इस तरह से कि प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू चेंज है. प्रोग्राम काउंटर इज पैरेलल लोडेबल प्रोग्राम काउंटर, यू कैन लोड अ न्यू वैल्यू एनी टाइम यू वांट. सो इन द मेन इफ एन इंटरप्ट अकर्स, अ पैरेलल लोडेबल मैकेनिज्म लोड्स दिस वैल्यू थ्रू अ मल्टीप्लेक्सर टू द प्रोग्राम काउंटर. सो आफ्टर दिस इंस्ट्रक्शन, these instructions are could be in some addresses like 0038 0039 0040 in the memory. Instruction addresses, these are instruction addresses. So if the interrupt occurs like when it is trying to do k is equal to k plus ai interrupt occurred, then it will not execute 0041 instruction. After 40, what will be the new program counter address? This one. So this code will run. Similarly, we have a low priority interrupt vector. Sir. हाँ जी. Sir, external interrupts high priority होते हैं या low priority? You can make them. हाई प्रायोरिटी होती है, लो प्रायोरिटी होती है, आपका चॉइस है. हम सिर्फ हाई प्रायोरिटी को हम नहीं करेंगे, हम लो प्रायोरिटी में ही रहेंगे. इस प्रायोरिटी का सीन फिर और जरा कॉम्प्लेक्स हो जाता है. तो आई विल जस्ट से लो प्रायोरिटी इंटरप्ट. दैट इंटरप्ट, व्हेनेवर दैट इंटरप्ट अकर्स, इट जंप्स टू एड्रेस 00018. सो यू कैन सी हाउ मेनी इंस्ट्रक्शंस आर द डिफरेंसेस. 10 instruction differences between this and this. So if you have very small high priority interrupts are high priority. So higher is the priority, smaller should be the code. So you can fit your code here, that's fine. Within these 10 instructions. 10 instructions are quite a lot in terms of assembly language programming. So you can fit your code here and otherwise, if the code is bigger than that, you can go to some interrupt service routine. At the interrupt service routine, you must have some return to go back. So return must be there to go back to where you come from. So these are low priority interrupt vectors. These are high priority interrupt vectors. So whenever external interrupt occurs, processor stops doing whatever it is doing here in this code area. And the new value loaded is 0018. Here there is something called, you can call this ISR low. There is go to ISR high. So it goes to ISR, ये लो है, यहां पे कहीं होगा ISR हाई. आप यू ही समझे कि एक ही ISR है, एक ही इसमें है. टू मेक लाइफ सिंपल, यू जस्ट अज्यूम दैट व्हेनेवर मेल में इंटरप्ट आती है, ये वाला कोड रन होता है, और ये अज्यूम करें कि एक ही ISR है. ज्यादा हम कॉम्प्लिकेट अभी नहीं करना चाहते. व्हेन यू वांट टू डू बिग प्रोजेक्ट, देयर विल बी सो मच मोर थिंग्स यू मी नीड टू लर्न फ्रॉम दिस मैकेनिज्म. सो इट्स नॉट दैट इजी. सो दिस इज द बेसिक आइडिया ऑफ इंटरप्ट्स. बाकी इंटरप्ट से कॉल में से वो वापस कैसे जाता है मेन में, हाउ डज इट रिमेंबर, किस तरह जाना है, ये सारी चीजें we'll talk in the theory class when we start assembly language programming. Then we'll talk about this and the concept of stack.
processor as a stack which is used in this. So concept of stack will be started there. So this is the whole idea of interrupts. So any question? So interrupt kya karti hai? Mean be it is unexpected interruption of the program, external interrupt ya timer interrupt keh rahe hain jo bhi hai, and it makes the processor jump to an interrupt service routine and come back to the where it got jumped from. And the main doesn't know it has its state is as such does not change. So the main doesn't never knows that something has happened. Agar usne koi loop run kar raha hai based on some i integer i is equal to this and that, to usko apne inter service routine mein i agar global hai usko apne change kar diya na, to fir to processor kabhi bhi hang ho jayega. So i the variables you announce in your interrupt service routine must stay in the interrupt service routine except one or two variables that are global and that you want to change during the interrupt service routine. Koi aisa variable aapne change kar diya jisko jo main ko chahiye usko base karke usse koi loop, that's when hanging occur, that is when the processor hangs. Kya aap usne loop chala raha tha 1 to 20 इंटरप्ट आई तो उसने लूप जो है ना 1 टू 20 से चेंज करके दोबारा वो 1 टू 20 से 20 तक पहुंचने से पहले आई फिर चेंज होके जीरो हो गया है, तो वो तो कभी भी फिर उस लूप में से नहीं निकले. आप एक लूप बनाए ना और उसको इंटरप्ट सर्विस रूटीन में उसको जीरो कर दें, तो जब भी इंटरप्ट आएगी वो नंबर ऑफ रोटेशन इन द मेन विल नॉट बी द सेम. सो वेरिएबल जो डिक्लेयर होते हैं मेन में और जो वेरिएबल डिक्लेयर होते हैं फंक्शन के फंक्शन इंटरप्ट सर्विस रूटीन में, दे शुड बी डिफरेंट. सो बेस्ट इज टू डिक्लेयर योर वेरिएबल इन इंटरप्ट सर्विस रूटीन फॉर लोकल कंजप्शन ओनली. सम वेरिएबल्स सेमाफोर और counting semaphore or some other thing can change in the main of the program. So that's very interesting part of this. These are really really interesting things. Jin logon ko interrupts ke sath kaam karte hain unki speed bhi kuch aur. Interrupt service routine are usually written in assembly language program because as we'll see we write simple code when compiler generates 20 lines of program. The same program you write in assembly language, compiler will can do the same thing in 5 lines of program. So assembly language is much much more efficient in this. In some highly complex processor, assembly language writing is not done anymore. The reason is that the compiler knows the complexity of the processor and it can generate much better code than a user can ever write in assembly language. But a processor like this, which is a very simple processor, assembly language is very much helpful in writing small code, especially interrupt service routine. So that doesn't, that means that assembly language is never out of the window for engineers, because these are the engineers who write hardware and who write interrupt service routines and who write the device drivers. Device driver likhna ek computer scientist nahi kar sakta. Aapne nayi device banayi hai, koi camera invent kiya, kuch kiya hai, and is no useful unless you have the appropriate device driver with that to run in Windows. So that device driver is basically talking to the hardware and software at the same time. So engineers do that. So I think that's end of today's lecture. So please go ahead and start your unless you have some questions. Sir ji,
सर ये कंट्रोल रजिस्टर 2 की बिट 7 के बारे में बता दें। बिट 7 ऑफ कंट्रोल रजिस्टर है भाई, किधर है ये, लेट मी सी। इंटकॉन की बात हो रही है ना? जी सर, इंटकॉन 2, इंटकॉन 2 बिट 7। देखें आपके सामने ही है, इट इज वन का मतलब ये कि पोर्ट चेंज इंटरप्ट ये होती है कि एक तो ये है कि आप किसी एक पर सिंगल इंटरप्ट को यूज करें, एक ये कि पोर्ट इंटरप्ट है कि सारी की सारी पोर्ट जो है उनकी प्रीवियस वैल्यू को प्रोसेसर खुद ही याद रखता है, और इसकी कोई आसान हार्डवेयर नहीं है, इसकी हार्डवेयर 2 पेजेस की है इसकी सर्किट डायग्राम, तो उसमें ये होता है कि पूरी पोर्ट की पुरानी जो इंफॉर्मेशन है वो याद रखता है। जैसे कि आपने 8-10 अलार्म फायर अलार्म सिस्टम लगाए हुए सिस्टम के साथ, तो यूजुअली तो सारे 0 है और वो 0 ही याद रखेगा, अगर 8 में से कोई एक 1 हुआ है तो पोर्ट चेंज होगी, 0 से नॉन 0 होना नहीं है इसमें शामिल, इसमें जो भी करंट वैल्यू है उससे अगर वो चेंज होगी तो इंटरप्ट आएगी, दैट इज कॉल्ड पोर्ट बी चेंज इंटरप्ट। अब अगर इसका 1 करेंगे तो ये हाई प्रायोरिटी इंटरप्ट बन जाएगी जो कि 008 पे रेजिडेंट है, आपने इसको 1 नहीं करना, उसमें ये कि पोर्ट चेंज का कोड फिर आप वहां पे लिखेंगे कि फायर अलार्म इज इक्वल टू 1, तो मेन में वो फायर अलार्म को पता लग जाएगा कि फायर अलार्म सेट हो गया है, तो मेन जो है ना फायर अलार्म चलाना शुरू कर देगा, this kind of that thing. So, आप high interrupt और low priority को show करता है कि ये आपने RB जब port change interrupt आए तो कहाँ से आपने इसको चलाना। Similarly, there is a bit 2 is bit 7 is bit 7 की बात कर रहे थे, bit 0 की कर रहे थे आप? Sir, 7 की। Bit 7 की, अच्छा अच्छा अच्छा। तो इसमें ये जरा थोड़ा एडवांस चीज है कि पुल अप अनेबल क्या होता है, कि पुल अप अनेबल ये होता है कि अगर आपने पोर्ट को इनपुट बनाया हुआ है ये किसके में? अगर आपने पोर्ट के आपने एक पोर्ट है उसको इनपुट बनाया हुआ है और उसमें आपने स्विच लगा दिया, अब जब ये स्विच स्विच क्लोज है तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको? कैमरा तो सही करना यार, एक तो ये बंदा हमारा जो है ना वो फॉरन फोन पे मैसेजिंग पे बिजी हो जाता है शायद, तो इसे ज़ूम कर देना है, नजर आ रहा है यार ये लाइट ज्यादा होगी आज इसको थोड़ा सा, हाँ ठीक। तो ये अगर आपने बटन दबा दिया है तो क्या होगा, ये तो ग्राउंड हो गया, बटन ओपन करेंगे तो क्या होगा? बटन ओपन करें तो आपको फिर ये करना है, ये तो फ्लोटिंग हो जाएगा, फ्लोटिंग इज डेंजरस बिकॉज इट कैन एनवायरमेंटल नॉइज़ से ये 1 या 0 कुछ भी हो सकता है, तो यू कैनॉट लीव योर आउटपुट्स ओपन। तो एक तरीका ये होता है कि यहाँ पे एक रजिस्टर लगा के 10K का आप इसको प्लस 5 से VCC से लगा दें, दिस इज कॉल्ड पुल अप, उससे ये वाला स्विच यूज करना आसान हो जाता है, अदरवाइज ये वाला स्विच आप यूज नहीं कर सकते। तो ये इससे ये होता है कि जब स्विच ओपन करते हैं तो ये ग्राउंड मिल जाता है, जब स्विच क्लोज करते हैं तो ग्राउंड मिल जाता है, सॉरी
जब ओपन करते हैं तो वीसीसी मिलती है थ्रू दिस कैंटेरिस्टिस करंट इज वेरी लो, इनपुट करंट तो जा रही है ना इंटरनल बफर को, तो ये करंट बहुत कम होती है, सो देयर इज नो वोल्टेज ड्रॉप हियर, सो यू गेट वीसीसी एट द इनपुट ऑफ दिस माइक्रो कंट्रोलर इनपुट पिन। बाद साथ ही होता है कि बंदा जो है ना इसको कहते हैं हार्डवेयर, एक्सटर्नल हार्डवेयर लगाने से बचाने के लिए उन्होंने ये रजिस्टर और ये इसके अंदर ही दिया होता, तो उसमें ये है कि अगर आपके पास ये वाला स्विच है तो आप इसको एनेबल कर लें, अगर बाहर आपने कोई मैकेनिज्म लगाया हुआ है तो इसका इंटरनल पुल अप मैकेनिज्म डिसेबल कर। जैसे अगर आपने यहाँ पे कोई एडीसी लगाया हुआ जिसने खुद ही 1010 देने हैं तो फिर आपने एक्सटर्नल पुल अप को एनेबल नहीं करते, एक्सटर्नल पुल अप तभी एनेबल होगा जब आपने ये वाला एक्सटर्नल पुल अप 10K एक्सटर्नल इंटरनल वीसीसी, ये इंटरनल इसके अंदर ही है, प्रोसेसर के अंदर ही है, तो ये है इसका सीन, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपने इस तरह का स्विच लगाना है तो आपको मस्ट है कि आप इसका इंटरनल पुल अप एनेबल करें किसी इनपुट पोर्ट के साथ, अगर आपने ये वाला स्विच बाहर लगाना है फिर मस्ट है कि आप इसको डिसेबल करें, बाय डिफॉल्ट इट इज डिसेबल्ड। तो हमने इसलिए सारे जो एक्सटर्नल स्विचेज हैं उनके साथ अभी हमने रेजिस्टेंस लगाए हुए हैं पुल अप रेजिस्टेंस, जो आपके पास चार स्विच वाला टेबल है उसमें आपको देखें 10K के रेजिस्टेंस लगे हुए नजर आएंगे। तो वो एक्सटर्नल पुल अप है क्योंकि अभी हम इंटरनल पुल अप वगैरह के इस मैं नहीं पढ़ना चाह रहे थे, आपको कंफ्यूज नहीं करना, हम कुछ करते हैं कि अभी एडवांस चीजें ना बताएं ताकि कम से कम हमारा काम स्टार्ट हो और लोग ज्यादा कंफ्यूज हो, फिर भी आप लोग जो है ना बेसिक क्वेश्चन जो होते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो भी आप सही तरह से ग्रेस्प नहीं कर पाते तो थोड़ा अफसोस होता है कि हम इतना सिंपल सी चीजें भी जाते हैं, इतनी कोई कम्प्लेक्सिटी हमने इसमें डाली नहीं हुई, MIT वाली कह सकते हैं, सादा सादा चीजें हमने रखी हुई हैं, लेकिन फिर भी आप लोग जो है ना वो हम बता देते हैं थ्योरी में, दाहर है ये सारी चीजें हमने लेटर ऑन बतानी थी थ्योरी में एक दफा, लेकिन शुरू में तो हमने बहुत ही सिंपल चीजों को रखा हुआ है ताकि आप यू कैन यू नो डू योर लैब विदाउट लॉट ऑफ बैकग्राउंड कंफ्यूजन, बैकग्राउंड नॉइज है ये सारा जो हम खत्म करते हैं शुरू में, ठीक है, समझ आ गई आपको? कौन था ये? जी सर, राइट, सो दिस इज पुल अप काइंड ऑफ स्टफ। और भी कुछ चीजें होती हैं जो कि इस तरह से, तो एक पोर्ट की सारी हार्डवेयर जो है वो कुछ स्मॉल चीज नहीं है, वो काफी काफी बड़ी चीज होती है, हार्डवेयर में क्या क्या चीजें हैं पता नहीं, लोगों ने कितनी मेहनत करके हार्डवेयर बनाई होती है, तो दिस इज इट। ओके स्टॉप रिकॉर्डिंग कर दी स्टॉप।